अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नईम अख्तर, चैनल मेडिसिन नॉलेज के साथ। आज का जो टॉपिक है पल्मोनोल कफ सिरप, यूज, साइड इफेक्ट्स। ये जो सिरप है पल्मोनोल, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर भी। ये जो सिरप है ये 120 ml में पैकिंग में आता है और सीसीएल फार्मा इसको तैयार करती है। इसकी जो प्राइस है 85 रुपया इसकी प्राइस है, यानी 85 रुपीज इसकी प्राइस है। ये सिरप जो है खुश्क खांसी और बलगमी खांसी दोनों में मुफीद है। खांसी चाहे शदीद हो, चाहे नॉर्मल हो या थोड़ी हो या ज़्यादा हो, जो भी खांसी होती है इस सिरप से तकरीबन ख़त्म होती है और काफ़ी हद तक रिलीफ मिल जाता है। सांस लेने में शदीद दुश्वारी हो, सांस लेते वक्त सीटियों की आवाज़ आए, ऐसी हालत में इस दवाई का पहला डोज ही आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ देगा, बहुत ज़्यादा फ़ायदा आपको देगा। ये सिर्फ बच्चों और बड़ों में यकसां तौर पर मुफीद है। आप इसको देख सकते हैं, बहुत ही एक बेहतरीन सिरप है पल्मोनोल। और ये आप देख सकते हैं इसमें फेफड़े छपे हुए हैं। ये फेफड़ों को बहुत ज़्यादा जल्दी में साफ कर देता है और फौरी रिलीफ पहुंचाता है। अस्थमा के लिए भी ये इंतहाई मुफीद है। अस्थमा चाहे कितना शदीद क्यों न हो, ये फौरी तौर पर जो है रिलीफ पहुंचाता है। एक बेहतरीन सिरप है। साइड इफ़ेक्ट जो इसके हैं गुनूद की हो जाती है, इससे गुनूद की होती है, इसीलिए इसकी जो मिकदार है वो कम यूज़ की जाती है। ये आपको ज़हन में रखना चाहिए। डॉक्टर की एडवाइस से यूज़ करें तो ज़्यादा अच्छा है। और जो इसका साइड इफ़ेक्ट जो है, इससे नींद बहुत आती है। इस दवाई में नींद बहुत है, इसीलिए आप इसकी मिकदार बहुत ही कम यूज़ करें। बार बार इसको मत दोहराएं। हामला खवातीन और दूध पिलाती जो खवातीन हैं, डॉक्टर के मशवरे के बगैर इसको हरगिज़ भी यूज़ ना करें। दवाई का इस्तेमाल जो है इसको पहले हिला लेकर बाद में इस्तेमाल करना चाहिए। और जब दवाई यूज़ की जाए तो कोई ड्राइविंग वगैरह बिल्कुल ना करें, क्योंकि इससे कोई हादसा पेश आ सकता है। आमतौर पर जो इसका डोसेज जो है बड़ों के लिए 1 चाय का चम्मच और बच्चों के लिए आधा चाय का चम्मच जो है दिया जाता है। बिल्कुल जो शीरख्वार बच्चे हैं उनको ये दवाई दी जाए या ना दी जाए, ये आपको डॉक्टर ही बता सकता है। क्योंकि इस दवाई जो है बहुत सारी ऐसी दवाई होती है जो शीरख्वार बच्चों को नहीं दी जाती। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मैं अगली वीडियो में किसी और टॉपिक पर हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।